नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल जीवन जीने की कला में। दोस्तों, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाएं, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि नई वीडियो जब भी हम अपलोड करें आपको सबसे पहले मिले। आइए आज के टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। जानते हैं खर्राटों की परेशानी को दूर करने के लिए कौन सा वो रामबाण देशी इलाज है जिसके सहारे कर सकते हैं। जी हाँ, हल्दी वाला दूध। हल्दी वाला दूध बहुत ज्यादा कारगर होता है। जानते हैं, पूरा एपिसोड सुनिए कैसे इस्तेमाल करना है इसका, तब आपके लिए फायदेमंद होगा। वैसे तो जानते हैं आप सभी कि हल्दी वाला दूध बहुत चीजों में फायदेमंद होता है, पर खर्राटों की समस्या को दूर करने के लिए ये रामबाण औषधि है। कई लोगों को सोते समय खर्राटे लेने की आदत होती है। उनकी इस परेशानी से घर के अन्य लोग भी परेशान रहते हैं। जो लोग खर्राटे लेते हैं उनकी नींद कभी भी पूरी नहीं होती है। जब वे सुबह उठते हैं तो थकान सी महसूस होती है। इसी समस्या से छुटकारा पाने के लिए आपको कुछ घरेलू उपाय बताने जा रहे हैं ताकि आप और आपके घर वाले चैन की नींद सो सकें। इसके लिए आप हल्दी का इस्तेमाल कर सकते हैं। हल्दी वाला दूध पीने से कई बीमारियां दूर होती हैं, साथ ही घावों को भरने में भी हल्दी का दूध फायदेमंद होता है। इतना ही नहीं, अगर सोने से पहले रात को हल्दी का दूध पी करके सोएंगे तो खर्राटे की समस्या खत्म हो जाएगी। आप सुकून की अच्छी नींद सो सकेंगे। इसके अलावा रात को सोने से पहले गुनगुने पानी में इलायची पाउडर मिला करके पीजिए। इससे भी खर्राटे की समस्या दूर होती है। जिनको भी यह समस्या है वे तेल की कुछ बूंदें डाल करके गरारे करें। इससे नाक के छिद्रों की सूजन कम होती है और सांस लेने में आसानी होती है। क्योंकि जो भी खर्राटे लेते हैं उसमें समस्या क्या होती है कि वो नाक से सांस न लेकर के मुंह से सांस लेते हैं, इसीलिए ये समस्या होती है। नाक में किसी भी प्रकार से आप सांस लेते हैं तो उस जगह पर या तो सूजन आ जाती है या फिर अड़चन आ जाती है, जिसकी वजह से ऐसा होता है। तो इस समस्या को खत्म करने के लिए ये दो रामबाण इलाज हैं। इसमें से कोई भी एक आप निरंतरता के साथ अपना करके अपनी इस समस्या का इलाज कर सकते हैं। बस आपको निरंतरता के साथ करना होगा ये प्रयोग, क्योंकि निरंतरता बहुत जरूरी है इसमें। अगर आप 1 या 2 दिन करके छोड़ देंगे आपको कोई फायदा नहीं होगा, लेकिन अगर आप निरंतरता के साथ कुछ महीनों तक ये प्रयोग करते हैं तो आपकी समस्या जड़ से खत्म हो जाएगी। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। कैसी लगी ये जानकारी आप सभी अपने कमेंट्स के माध्यम से हमें जरूर बताएं। साथ ही साथ आपके मन में कोई सवाल है तो वो भी हमें लिख भेजें। मिलते हैं आप सभी से नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।